बच्चों को बचपन ही से सीखने की तरफ रागब करना ज़रूरी है क्योंकि इस वक्त इनका दिमाग तेज़ी से काम कर रहा होता है और इनके सीखने की सलाहियत ऊर्ज पर होती है अगर बच्चों को इब्ता से ही सीखने की अहमियत और लिखने की मशक़ के बारे में तरबियत दी जाए तो ये उनकी बाकी ज़िंदगी के लिए फ़ायदा साबित होती है ये एक हकीकत है कि प्राइमरी स्कूल में तालीम हासिल करने के दौरान एक बच्चा बहुत से तरीक़ों से सीखता चला जाता है बच्चे में सीखने और सोचने की आदत पैदा करने के लिए ये बहुत अहम दौर होता है जिसमें छोटे बच्चों की शौरी तरक्की शुरू होती है इल्मी नशो में ज़ुबानें याददाश्त मनसूबाबंदी करने और काम पर ध्यान देने जैसी महारतें सीखना शामिल होती हैं प्राइमरी तलीम के इन इब्तदाई बरसों में वालदेन को भी अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत होती है मुख्तलिफ सरगर्मियों की मदद से वो बच्चों को नई चीज़ें सीखने की तरफ रागब कर सकते हैं ताहम ये भी एक हकीकत है कि छोटे बच्चों की तरबियत करना वालदेन और के लिए आसान काम नहीं है मुख्तलिफ़ सरगर्मियों और खेलों के ज़रिए हम बच्चों को सीखने की तरफ रागब कर सकते हैं बच्चों को कभी कभी एक वक्त में मुख्तलिफ चीज़ें सीखने में दुश्वारी का सामना तो करना पड़ता है लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये इनकी आदत का हिस्सा बन जाती हैं दुनिया में लिखने के मुख्तलिफ तरीक़े मौजूद हैं ये ज़रूरी नहीं कि हर शख्स या हर बच्चा लिखने के तमाम तरीकों के बारे में जानता हो आम तौर पर ज़्यादातर लोग लिखने के एक या दो तरीक़ों को ही जानते हैं बच्चों को लिखाई के मुख्तलिफ़ तरीके सिखाने के लिए इब्तदाई उम्र से ही इनकी तरबियत करना बहुत ज़रूरी है मिसाल के तौर पर अगर वालदे चाहते हैं कि इनका बच्चा इंग्रेज़ी लिखने के किसी एक तरीके से वाकिफ हो जाए तो इन्हें इब्तदाई उम्र में ही इंग्रेज़ी तहरीरी हरूफ के बारे में इसकी रहनमाई करनी होगी किसी ख़ास जुबान को लिखने के लिए मखसूस तहरीरी नज़ाम इस्तेमाल किया जाता है तहरीरी नज़ाम आम तौर पर स्क्रिप्ट के नाम से जाना जाता है दूसरी तरफ मुख्तलिफ मुख्तलफ़ें भी बच्चों को जुबान के बारे में रहनुमाई फ्राहम करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं बच्चे का लखाई सीखना जुबान के अंदाज़ और स्क्रिप्ट पर मुनसर होता है आप बच्चे को अपनी ज़ुबान के बारे में भी तालीम दे सकते हैं अगर हम अंग्रेजी तहरीरी नज़ाम की मिसाल लें तो मालूम होता है कि इसका आगाज़ बाएँ से दाएं, जबकि उर्दू तर्ज तहरीर इसके बिल्कुल उल्ट यानी दाएं से बाएँ तरफ होता है लिहाजा उस और वालदेन के लिए ये ज़रूरी है कि वो छोटे बच्चे को इन बुनियादी बातों के बारे में सिखाएँ बच्चों की जानब से किसी भी किस्म के तख्लीकी काम पर उनके लिए फीडबैक बहुत ज़रूरी है और एक मस्बत फ़ीडबैक ही उनकी बेहतरीन नशोवानुमा करता है लेकिन बिलखसूस जब तहरीर यानी लिखाई को फोकस किया जा रहा हो तो उस वक़्त एक एक हर्फ पर बच्चे को फीडबैक जरूर दें शाप ने बहुत अच्छा लिखा है ठीक आज के काम में आपको इससे बच्चे की लिखने की हिचकचाहट दूर होती है और बच्चा जल्दी से पेंसिल के साथ क्रिएटिविटी के साथ साथ लिखना शुरू कर देता है